So there are certain things that I need to work on, especially regard to the question asked in respect of chemicals in forestry and certain chemicals which were responsible for vulture deaths. So I need to work on that. And sir, another thing about the way Lawrence sir asked about the taxes, flora and fauna. And how it is different in different parts. So I think I need to read about that more. All right, Raji sir, please आप कर दीजिए. यस हेलो सीम. हेलो सर. सो फर्स्ट तो लेट मी टेल यू माय हेड ऑफ फॉरेस्ट फोर्स इज आल्सो मिस्टर असीम. सो यू नो ओके सर. अ गुड कोइंसिडेंस. सो असीम, आई फाइंड यू अ वेरी सुटेबल कैंडिडेट फॉर दिस सर्विस एंड द वे यू हैंडल मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस आर वेरी कमेंडेबल. आई अप्रिशिएट योर लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस. So despite me and Anupam also asking you very tough questions, but you are very calm, and even a few of the questions which you were not able to answer, even you know, you were very calm and composed, and you were ready to take up the next question, which is a very good quality which you normally you know, desired from a candidate, especially for exam like, you know, civil services. So all those are, you know, good quality. Despite you sitting in dark, but still I can see most of the time you are smiling, and you know, your body posture was also very positive. So those are the positive thing. The minus side, you yourself have mentioned. So these are something very basic thing. The vulture crisis is all connected with chemicals, and you because you yourself mentioned that there are, you know, uses of chemical in forestry. So I think you have to be more thorough about that, because those keyword given by you only. So this Okay. is all. But I also feel that because I couldn't ask you about much about the issues of forest and forestry in Uttar Pradesh, but because it's you know, your most preferred state also, from your choice of cadre point of view, and you belong to the state. So from those both point of view, you have to be very thorough on various issues of you know, forest and forestry in Uttar Pradesh. But otherwise, Okay, sir. you are very good in most of the aspect. Yeah. Thank you, sir. Thank you, All sir. the best. All the best. Thank you. Anupam, please. Most of my comments also are exactly same like Rajneesh sir. Just a slight difference कि बहुत ज्यादा केमिकल या मतलब ठीक है थोड़ा नॉलेज में कमी कुछ एस्पेक्ट्स में है, बट स्टिल देयर इज नो पॉइंट ऑफ वरी. जितना आपको आता है उतना ठीक है, बाकी थोड़ा और बिल्डअप कर सकते हैं. हाँ, केमिकल्स वाले दो तीन जो इश्यूज हैं जो यार एवरी फॉरेस्ट ऑफिसर इज अवेयर ऑफ, एक तो यही ये चीजें ध्यान में रखिएगा, डाइक्लोफेनेक, एसिक्लोफेनेक, कीटोप्रोफेन, पर्टिकुलरली लास्ट टू केमिकल्स बिकॉज दे वर बैंड लास्ट ईयर इन 2023 ओनली. और इसका जो सब्स्टिट्यूट है सेफर अल्टरनेटिव्स, इनफैक्ट यू मे स्टार्ट रिकॉर्डिंग ऑल्सो असीम, डाइक्लोफेनेक और सॉरी मेलोक्सिकम और टॉल्फेनेमिक एसिड, ये ध्यान रखिएगा. इथेफोन का यूज क्या होता है, वो ऑब्वियसली आर्टिफिशियल फ्रूट राइपनिंग के लिए होता है या फिर कुछ फॉरेस्ट का प्रोड्यूस का क्वांटिटी बढ़ाने के लिए. अब ये मध्य प्रदेश में, इनफैक्ट इवन इन महाराष्ट्र देयर इज अ इशू कि जो गोंद होता है, अपने एमएफपी का भी नाम लिया था, एमएफपी में एक होता है रेजिन जिसको हिंदी में हम गोंद बोलते हैं, जो आपने गोंद के लड्डू खाए होंगे वो पेड़ों में से निकलता है, और दो तीन स्पीशीज है, सलाई हो गया, धावड़ा हो गया, तो ये कुछ स्पीशीज हैं. और इसमें गोंद का हार्वेस्ट जो है वो बढ़ाने के लिए इथेफोन के इंजेक्शन डाले जाते हैं पेड़ में, और इससे इट हैज नॉट बीन प्रूवन साइंटिफिकली बट स्टिल बेस्ड अपॉन एम्पेरिकल ऑब्जर्वेशन ऑफ द लोकल्स, तो पेड़ों को, फॉरेस्ट को नुकसान होता है. तो ये थोड़ा एक छोटा सा एक चैलेंज है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लिए, पर्टिकुलरली इन सम एरियाज, इन सम पॉकेट्स ऑफ सेंट्रल इंडियन फॉरेस्ट्स. तो ये एक छोटा सा अगर आपको आइडिया हो तो ठीक रहेगा. बाकी एक बार बेदी ब्रदर्स ने कुछ रिपोर्ट किया था घड़ियाल का
भी कुछ मॉर्टेलिटी बढ़ी थी, वो कौन सा केमिकल था थोड़ा सा वो देख लीजिएगा। बट मेनली आपका केमिकल इंजीनियरिंग का लार्जली इस एस्पेक्ट में हो सकता है कि कोई भी वाटर बॉडी है तो वहां पे आपका इंटरवेंशन काफी यूजफुल हो सकता है टॉक्सिकोलॉजी पूरा स्टडी करने में। बाकी गंगा का वो यार वो इजीली गैस किया जा सकता था कि केमिस्ट्री में सबसे कॉमन अनायंस कैटायंस कौन से हैं। ऑब्वियसली कैल्शियम होगा यार। स्टिल अगर आपने ऑनेस्टली बताया, सॉरी आई एम नॉट अवेयर, तो उसमें भी कोई भी दिक्कत नहीं है, बिल्कुल ठीक था। आपका आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट यूपी के पर्सपेक्टिव से, जैसा कि रजनीश सर ने भी बोला, वो ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट होगा। मैं एक सर ने ट्विटर पे एक बार थ्रेड शेयर किया था हिज ओन पर्सनल एक्सपीरियंसेस विद रेस्पेक्ट टू ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट, तो एक वो आप शेयर करिएगा ग्रुप में। एक बाकी एक मैंने मेरा थ्रेड और किया था, मतलब मेरा कोई पर्सनल एक्सपीरियंस नहीं, बट इन जनरल हाउ टू मैनेज ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट, तो वो आपके लिए काफी यूजफुल रहेगा। क्योंकि दुधवा में यार ये शुगर केन टाइग्रेसेस और ये वाला एक इशू है, जो खेतों में टाइग्रेसेस और उनकी कब्स वगैरह रहते हैं और वहीं पे ही लिटर वगैरह होता है टाइग्रेस का। तो और क्योंकि जो विलेज बाउंड्रीज हैं वो बिल्कुल पास में हैं कोर एरियाज के भी, तो इसलिए काफी वेंचर करते हैं टाइगर्स ह्यूमन हैबिटेशंस में। तो आए दिन जो भी घटनाएं होती हैं, आधी से ज्यादा तो दुधवा और यूपी के आसपास की होती हैं, जो भी नेशनल न्यूज में आती हैं। तो ये एक अच्छे से आप कवर करिएगा। बाकी तो फिर योर नॉलेज लेवल इज डिसेंट इनफ, आपका कॉन्फिडेंस अच्छा है, योर कम्युनिकेशन इज गुड, तो ओवरऑल यू वुड बी गेटिंग हैंडसम मार्क्स इन एन इंटरव्यू, है ना। बाकी ऑल द बेस्ट, बेस्ट विशेस। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। Well, about human wildlife conflict, if you are added to the interview support group, I have just added a thread, Anupam Sharma sir ka hi Twitter ka thread hai, so you can refer to it, right? If you want, I can, I'll share it on Telegram also, right? But I have just posted. ठीक है सर, ठीक है सर। All right, so Asim, please work on this feedback. You will do good, right? Go with the same confidence. All the very best. आपको कुछ पूछना ओके, है क्या? थैंक यू सो मच। नहीं सर, ठीक है, बस आ गया मुझे, मेरे फ्लॉस समझ में आ रहे हैं कहाँ कहाँ मैं थोड़ा लैग कर रही हूँ अभी। ऑल राइट, गुड गुड।